Good morning, friends. And welcome to this wonderful Friday morning. And we have a very interesting topic today. That is, you can say, global level topic, Enron scandal. I'm sure I cannot say that. Have you heard about this? You might have heard about this, definitely. Okay. Because this topic, what we are taking for this Friday, it's actually a world famous topic. And it's like world mein jitne scam hue, usme ye almost top 5 mein aata hai. Okay, so what exactly was Enron scam? We'll look into it today. Let's begin, friends. Let's get back to the basics. Jahan se Enron start hua tha. 1985, friends. Enron was formed by Kenneth Lay. Okay, he is the person behind the show. That is, he's the founder of Enron. Okay. Enron exactly kya company ka base kya background kya tha? Enron Corporation was an American energy commodities and service based company which was based in Houston, Texas. Okay, US mein hai. To Texas mein ye jo company ka location tha, ye basically ek bahut strategically planned location tha, and this was mainly into energy. Okay, then later on it diversified. It was formed by a merger of two great companies, giant companies. Kenneth Lay merged the natural gas pipeline companies of Houston Natural Gas and Internorth company to form the Enron company. Okay, ye do company ke merger ke baad Enron bana hai. Basically ye do company ka background bhi jaan lete. Internorth jo ke parent company tha, one of the Enron's primary current holder was the Northern Natural Gas Company, which was formed in 1930s in the Omaha, and that was basically totally into, you know, gas, natural gas, you can say, distribution and manufacturing. Okay, and this company was obviously a very old company. Then this company mainly took the advantage of the Great Depression of 1930s. 25 mein start hua tha company, 1930s mein Great Depression aaya tha, aur us time pe cheapest rate mein labor available tha, aur us wajah se is company ka profitability beginning phase mein hi bahut acha tha. Soon this company in 1932 was the biggest company in the world, you can say. And it was the company who actually bought electricity to many places. About Houston Natural Gas Company, the another company. This was initially formed from Houston Oil Company in 1925 to provide gas to customers. That is, mainly it was into distribution. In 1981, this company became the large dominant force in energy distribution and manufacturing. This was having a, you know, huge pipeline to, you know, it was having a great network to supply to the customers. So basically manufacturing as distribution par bhi inko, you know, hold mil gaya, kyunki ye do company ke merger ke baad Enron ke paas sab kuch aa chuka tha. After merger, basically the company was initially named as HNG Internorth Inc. dot. जैसे उधर की कंपनी को INC डॉट बोलते हैं, जैसे हम लोग इधर प्राइवेट लिमिटेड को PVT डॉट बोलते हैं या को डॉट बोलते हैं, वैसे इवन दो इंटरनॉर्थ वाज द टेक्निकली द पेरेंट कंपनी, बट इट वाज इनिशियली नेम्ड एज HNG देन डैश इंटरनॉर्थ. 1986 ले वाज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन एंड CEO ऑफ एनरॉन कंपनी. एंड फ्रेंड्स द name of the company was obviously the background of the whole thing. इन्होंने क्या किया, $1 lakh spent किए नाम change करने के लिए. Initially the name was Enron, then it was shortened to Enron. Okay, and mainly ये जो company है इनका headquarters भी move हो चुका था Houston में, जो कि actually energy headquarters बोलते हैं जिसे. तो energy headquarters में इन्होंने अपने background, अपने company के headquarters को move कर लिया, and $1 lakh pay किया इनकी company के नाम को change करने के लिए. 1989, friends, this company grew like anything. Over time, the firm's business focus shifted from regulated transportation of natural gas to unregulated energy trading market. So, pehle ye log kya karte the? Regulated way mein, government regulated prices rehte the, aur ye log energy distribution ka kaam karte the, customer tak energy pahunchane ka kaam karte the, aur obviously jiska selling price kaun decide karta tha? Government decide karta tha US mein. But fir inhone kya kiya, due to it is said that they had a very good political influential you know, relations, and that time due to that, you know, they took the advantage of those relations and they deregulated the energy market. Deregulate karna matlab government ke control se use bahar nikal dena.
देन इसके बाद क्या होगा, फिर प्राइजेस कैसे डिसाइड होंगे? प्राइजेस विल बी डिसाइडेड बाय फ्री इंटरप्ले ऑफ डिमांड एंड सप्लाई। फिर बाय डिफॉल्ट उन्होंने उसका एडवांटेज लेना स्टार्ट किया लैटर फेज में, तो इन्होंने डीरेगुलेट किया। एंड फिर क्या किया, इन्होंने मेन फोकस इनका शिफ्ट कर दिया ट्रेडिंग इन एनर्जी। एनर्जी में भी ट्रेडिंग हो सकती है, इन्होंने पहली बार ये प्लेटफॉर्म डेवलप किया। इन्होंने एनरॉन ऑनलाइन नाम का एक कमर्शियल वेबसाइट ओपन किया और वहाँ पर एनर्जी में ट्रेडिंग के लिए मौका दिया लोगों को। अगर एनर्जी में ट्रेड होगा तो ऑब्वियसली डिमांड फॉर एनर्जी विल बी एनी टाइम मोर, एंड इट्स लाइक अदर कमोडिटी में जैसे ट्रेड हो रहा है वैसे एनर्जी में ट्रेड हो रहा है। 1990s स्केलिन एन एनर्जी कंसल्टेंट वॉज हायर्ड टू रन न्यू सब्सिडरी नेम्ड एज एनरॉन फाइनेंस कॉरपोरेशन। तो ये जो जेफरी स्केलिन है, इनको जब अपॉइंट किया गया था एज अ कंसल्टेंट, दिस वॉज अ टर्निंग पॉइंट फॉर द कंपनी। दिस वॉज द पर्सन हु एक्चुअली वॉज अ यू नो बिग पर्सन बिहाइंड द एनरॉन स्कैंडल। डाइवर्सिफिकेशन बहुत एक्सटेंड तक किया कंपनी ने। 1992 में कंपनी ने नेचुरल गैस पाइपलाइन सेटअप किए, उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी प्लांट स्टार्टअप किया, उन्होंने ब्रॉडबैंड सर्विसेज में एंटर किया, एंड साथ ही साथ उन्होंने पेपर एंड पल्प प्लांट्स भी स्टार्ट किए। तो ये कंपनी के मेन बिजनेसेस नहीं थे, मगर फिर भी उन्होंने डाइवर्सिफिकेशन कुछ ऐसे सेक्टर्स में कर लिया। मेनली एनरॉन ऑनलाइन भी स्टार्ट हुआ था जिसके ऊपर उनका मेन फोकस चला गया था। ग्लोबल भी उन्होंने ग्लोबल लेवल पर भी एक्सपांशन किया कि ग्लोब में जो डेवलपिंग कंट्रीज है जैसे कि फिलीपींस कंट्री, इंडोनेशिया एंड ऑब्वियसली इंडिया ऑल्सो, दे सेट अप द इलेक्ट्रिसिटी प्लांट्स एंड दे स्टार्टेड देयर बिजनेस एक्सपांशन इन यू नो डेवलपिंग कंट्रीज अक्रॉस द ग्लोब। कंपनी का बिजनेस बहुत मल्टीपल टाइम्स ग्रो हो रहा था और इस फेज में स्केलिन बिकेम द सीईओ व्हाइल ले स्टेज एज चेयरमैन ऑफ द कंपनी। ओके, इस फेज में इन्होंने अपना रोल्स डिवाइड कर लिया था। जो एज ए एनर्जी कंसल्टेंट करके हायर किया था वो पर्सन को इन्होंने बना दिया सीईओ। देन आफ्टर दैट यू नो यू कैन सी दिस इम्पैक्ट, द फॉर्च्यून मैगजीन इज नेम्ड दिस कंपनी एज द टॉप कंपनी टू वर्क फॉर इन द वर्ल्ड। सो द बेस्ट कंपनीज टू वर्क विथ, उसमें एनरॉन का नंबर वन पोजिशन पर नाम आ गया था। कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स भी हमारे सामने हैं, वो देख लेते हैं। एनरॉन का प्राइस एक्चुअली मैंने ज़्यादा पीछे नहीं गया, जहाँ से 2000 स्टार्ट हुआ वहीं से लिया है, बट आपको बता दूँ ये स्टार्ट हुआ था प्राइस 20 से भी कम डॉलर्स के साथ। ओके, 2000 के स्टार्ट में, मई 2000 द प्राइस ऑफ एनरॉन वॉज यू नो अराउंड $40 और वो बढ़कर 70 एंड धीरे धीरे बढ़कर वो हो गया था 87.88 एंड इसके आगे भी वो और बढ़ा था। ये समवेयर अगस्त के आसपास का फिगर है और इसके आगे वो बढ़ा था 90 point something dollars पर डॉलर प्राइस ऑफ द शेयर्स। ओके, सो ग्लोबली रिसर्चर फाइनेंशियल जो एडवाइजर्स होते हैं, कंसल्टेंट्स होते हैं, उन्होंने देखा कंपनी के फैक्ट्स एंड फिगर्स क्या है। और जब कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स इन्होंने देखे तो देखो एनरॉन के फिगर्स कुछ ऐसे दिख रहे थे। मार्केट कैपिटलाइजेशन $60 billion का हो गया था कंपनी का। अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन का मतलब आपको पता नहीं रहेगा तो बता दूँ, इट इज़ नंबर ऑफ शेयर्स इनटू मार्केट प्राइस पर शेयर, सो दैट इज़ कॉल्ड एज मार्केट कैप जिसको बोलते हैं, एंड दैट इज़ $60 billion। देन प्राइज अर्निंग्स रेशियो जिसे पी रेशियो बोलते हैं, 70 times का पी रेशियो था इसका। वॉट इज पी रेशियो? MPS मार्केट प्राइस पर शेयर अपॉन EPS अर्निंग्स पर शेयर। तो अर्निंग्स के मुकाबले मार्केट प्राइस 70 times ज़्यादा हो चुका था एंड प्राइस टू बुक वैल्यू रेशियो 6 times का था। वॉट इज प्राइस टू बुक वैल्यू? मार्केट वैल्यू एज पर बुक्स एंड मार्केट वैल्यू इन रियलिटी, इसका जो टाइम्स होता है 6 times का डिफरेंस हो गया था। सो ऑब्वियसली ये फैक्ट्स एंड फिगर्स देखने के बाद एज अ फाइनेंशियल एडवाइजर आप कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेके बैठोगे, आपको ये रिजल्ट्स मिलेंगे। कंपनी के रेवेन्यूज देखोगे आप तो ऑलमोस्ट एवरी नेक्स्ट ईयर द कंपनी इज ग्रोइंग मोर देन यू कैन से 500 times, 400 times, 300 times। रेवेन्यूज आर लाइक जंपिंग लाइक एनीथिंग। एंड जब ये फिगर्स आपके सामने एज अ फाइनेंशियल एडवाइजर आते हैं तो ऑब्वियसली आपको लगता है कि आपके क्लाइंट्स को आपने ये कंपनी रिकमेंड करना चाहिए फॉर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन। एंड हर फाइनेंशियल एडवाइजर ने यही किया, अपने क्लाइंट्स को बोला एनरॉन में इन्वेस्ट करो, एनरॉन में इन्वेस्ट करो, एंड एनरॉन वॉज ग्रोइंग लाइक एनीथिंग। धीरे धीरे प्राइजेस जो बढ़ने का रीजन था वो यही था। और उस टाइम पे आपको याद होगा तो .com बबल बर्स्ट के पहले वाला फेज है ये, जहाँ पे हर .com वाली कंपनी का प्राइस बढ़ रहा था वहाँ पे एनरॉन का प्राइस भी बढ़ रहा था। मार्केट वॉज टोटली इनटू डैश फेज, बुलिश फेज। एंड ऑब्वियसली बुलिश फेज में हर किसी को लगता है कि हम लोग कमा के बाहर निकल रहे, प्राइजेस बढ़ रहे, सब कुछ सही चल रहा है। देन व्हाट एग्जैक्टली वेंट रॉन्ग? व्हाट वॉज रॉन्ग इन टू इट? देन ऐसा क्या हुआ था जिसकी वजह से ये हम लोग स्कैंडल बोल रहे हैं?
ओके तो बेसिकली देखिए सबसे पहला गलत चीज जो उन्होंने किया था वो था मार्क टू मार्केट मेथड ऑफ अकाउंटिंग एंड रेवेन्यू रिकॉग्निशन. व्हाट एग्जैक्टली इज मार्क टू मार्केट मेथड? देखिए रेवेन्यू रिकॉग्निशन का कुछ प्रिंसिपल होता है. रेवेन्यू शुड बी रिकॉग्नाइज्ड व्हेन इट इज realized, you can say. You are sure about the revenue, then you should recognize the revenue. But this company, recognition of revenue was totally mark to market. What exactly is it? Just to give you a very fair idea, क्योंकि इसको तो आधा घंटे का लेक्चर ले सकता हूँ मैं. But मैं आपको एक brief idea देता हूँ. Suppose company entered into a contract with some customer, और उसका contract अगले 5 सालों का है. तो अगले 5 सालों में जो cash flows उनको मिलेंगे वो कैश फ्लोज को उन्होंने डिस्काउंटिंग करके प्रेजेंट वैल्यू पे लाया और आज ही बुक्स में वो रेवेन्यू रिकॉग्नाइज कर दिया. तो जो कंफर्म ऑर्डर्स जो कॉन्ट्रैक्ट साइन हो रहे हैं साइनिंग ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे रेवेन्यू रिकॉग्नाइज कर लो भले पैसा आया हो या नहीं आया हो. कंपनी के डोर स्टेप पर कितना पैसा आया कंपनी को कितना एक्चुअली इनफ्लो हुआ वॉज नो वेयर रिलेटेड. इट वॉज जस्ट दैट दे वेर बुकिंग द प्रॉफिट टू शो अ ग्लोरियस पिक्चर इन फ्रंट ऑफ द वर्ल्ड दैट वी आर ग्रोइंग लाइक एनीथिंग एंड दे वेर एवरी टाइम इन टू न्यूज बिकॉज ऑफ गुड पॉलिटिकल रिलेशंस ऑल्सो एंड हर जगह से कंपनी का स्टेबिलिटी नजर आ रहा था इन्वेस्टर्स को एज वेल एज फाइनेंशियल एडवाइजर्स को. हाइडिंग ऑफ डेट इन द कंपनी बाई ट्रांसफरिंग इट टू SPVs स्पेशल पर्पज व्हीकल नाम की एक एंटिटी हम लोग फॉर्म कर सकते हैं और उसका क्या पर्पज होता है वो तो बहुत डिटेल टॉपिक है. सी ए फाइनल लेवल पर भी आता है वो एंड इंटर लेवल पर भी उसका एक इंट्रोडक्शन पार्ट है. बट मैं आपको एक आइडिया देता हूँ. स्पेशल पर्पज व्हीकल आर एंटिटीज फॉर्म फॉर स्पेशल पर्पज सम स्पेशल बिजनेस. और इन्होंने क्या किया अलग अलग SPVs फॉर्म की और अपनी पेरेंट कंपनी का डेट उनको ट्रांसफर कर दिया ताकि पेरेंट कंपनी के बुक्स में कोई डेट ही ना दिखे. हाइट ऑफ इट जब इनमें और ज़्यादा इंट्रोस्पेक्ट किया ये केस को तो पता चला कि कुछ कुछ केसेस में तो इन्होंने डेट को भी इक्विटी के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया. कंपनी ने लिया था डेट बट रिप्रेजेंट किया फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एज इक्विटी. एंड ये फैक्ट्स एंड फिगर्स ऐसे डिस्क्लोज होने के बाद ऑब्वियसली फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तो बहुत अच्छे दिखेंगे और जो हम लोग रेशियोज़ की बात कर रहे हैं ये सब रेशियोज़ तो अच्छे ही आएंगे ना. अगर रेशियोज़ की बात करें तो रेशियोज़ किससे निकलेंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट से. फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ही अगर मैनिपुलेटेड रहेंगे तो रेशियोज़ तो ऑब्वियसली रहेंगे. एंड ऑब्वियसली उस टाइम पर कंसोलिडेशन का कुछ रूल था. जब आप SPVs फॉर्म करते हो तो आपको एक कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने होते हैं बट कंसोलिडेशन के रूल के लिए एक सर्टेन परसेंटेज ऑफ होल्डिंग के आगे ही आपको कंसोलिडेशन करने का ऑब्लिगेशन था. इन्होंने इंश्योर किया कि अलग अलग SPVs में उनका परसेंटेज होल्डिंग उसको क्रॉस ही ना हो ताकि पेरेंट कंपनी का जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उसमें कहीं पर भी आँच ना आए. इसे बोलते हैं विंडो ड्रेसिंग. इसे बोलते हैं फाइनेंस की भाषा में विंडो ड्रेसिंग. तो पूरी कंपनी ऐसे विंडो ड्रेसिंग की गई थी. अच्छे दूर से देखो तो कंपनी लगेगा बहुत ही बढ़िया कंपनी है यही कंपनी है जिसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए. मैनेजिंग द बैंकर्स लॉयर्स एज वेल एज द ऑडिटर्स. हर पर्सन को जिसको ऐसा बोलना चाहिए कि इस कंपनी में नहीं इन्वेस्ट करो उन सभी कंपनीज को ना बोलने के लिए कोई रीजन ही नहीं था क्योंकि उनको भी पता था कंपनी में क्या चल रहा है और उन्होंने भी कंपनी के बड़े बड़े स्टेक ले रखे थे सस्ते दाम में क्योंकि पता था उनको कि ये स्टेक्स बढ़ने वाले ये स्टॉक के प्राइसेस बढ़ने वाले. एंड एवरीबडी टुक द एडवांटेज वन वे और द अदर वे बाय होल्डिंग द शेयर्स बाय गेटिंग फीस पेड इन मिलियंस ऑफ डॉलर्स. जस्ट टू गिव यू एग्जाम्पल पार्टीज इन्वॉल्वड आर्थर एंडरसन एंड कंपनी to give you information about this company this was the topmost company in the world accounting firm mein ye firm hum jo big 4 bolte hai is ye entity ke waqt big 5 bola jata tha and 5 mein ye number 1 position pe thi. And you can just imagine the any person who is actually analyzing the financial statement would blindly trust on those financial statement because Arthur Anderson were the auditors. सो ऑब्वियसली उनका क्या प्रॉब्लम उन्होंने क्या किया गलत क्या किया उन्होंने दे इग्नोर द अकाउंटिंग इश्यूज एंड दे वेर पेड इन मिलियन डॉलर फीस. फीस देख सकते हो आप वीकली फीस था उनका $1 million. ईयरली फीस अप्रॉक्सीमेटली $52 million का पे किया गया था उनको. ऑडिट फीस $25 million एंड कंसल्टेंसी फीस $27 million. सो वीकली फीस $1 million अगर उनको मिल रहा है तो वो हर चीज मैनेज करने को तैयार थे. सेकेंड पार्टी इन्वॉल्व इज जेफ्री स्केलिंस जो एज अ एनर्जी कंसल्टेंट अपॉइंट हुए थे पहले बाद में वो बने थे CEO. तो ही वॉज द पर्सन हु वॉज बिहाइंड यू नो वन जॉब दैट इज हायरिंग अकाउंटेंट्स टू डू पुअर फाइनेंशियल रिपोर्टिंग एंड हाइडिंग द डेट कंटेंट इन द कंपनी. मतलब ये पर्सन थे जिन्होंने एक्चुअली ये पूरा प्लान रचा कि कैसे डेट को छुपाया जाएगा और कैसे हम लोग रॉन्ग फाइनेंशियल अकाउंटिंग करके अच्छा पिक्चर प्रेजेंट कर सकते हैं वर्ल्ड के सामने.
Next party involved was Andrew Fasto. He was the person who was there to mislead the board of directors and audit committee on financial issues. कुछ भी financial issues उनकी नज़र में ना आए और आ भी गया तो manage हो जाए. इसके लिए ये person appoint किए गए थे. Later on he was appointed as the CFO of Enron because of his intellectual skills for managing everything. Then August 14, 2001, CEO of this company resigned. Skillin resigned and Lay became again the CEO. The original CEO was Lay only. Then in between, you can say few months back, you can say he was appointed Skillin, and then he again resigned because of some issues between them. And then again the next CEO was the original one, that is Lay, the founder member. August 2001, friends, the vice president of this company, Sharon Whitson, she actually intimated Lay that there is something fishy about our company and it might be the case that we may implode into a wave of accounting scandal. हम लोग एक ऐसे जाल में फंस रहे हैं, हमको समझ नहीं रहा है कंपनी में ये जो भी चल रहा है ये मुझे लगता है गलत है और आपने इसके अंदर ध्यान देना चाहिए. और ले ने उन्हें पूरा आश्वासन दिया कि येस आई लुक इन टू इट, बट उन्होंने एक्चुअली कुछ ऐसा किया नहीं बिकॉज उनका एक किया धरा था सब कुछ. इनसाइडर ट्रेडिंग नाम की चीज़ होती है, आपको पता है. तो ये क्या करते हैं, ये जो हमने नाम पढ़े हैं बड़े बड़े नाम, तो ऑब्वियसली ये सब नामों ने क्या किया, अपने अपने शेयर्स बाय किए, होल्ड किए, बिकॉज उनको पता था कि ब्यूटिफिकेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट विल ऑब्वियसली लीड टू हायर प्राइजेज इन फ्यूचर. एंड फिर उन्होंने एक टाइम आने पर उसे सेल ऑफ कर दिया. देर वॉज वन एनालिस्ट विच वॉज इन मरिन लिंच फाइनेंस इन्वेस्टमेंट बैंकर है, उनके साथ ये एनालिस्ट थे जॉन ऑल्सन, और इन्होंने पहली बार कुछ एनरॉन स्टोरी में कुछ गड़बड़ पाई. इन्होंने वर्ल्ड के सामने ये पिक्चर रखा कि देखो ये कंपनी में कुछ गड़बड़ है. डेफिनेटली हर एनालिस्ट बोल रहा है इसे बाय करना चाहिए, मैं बोल रहा हूँ इसे बाय नहीं करना चाहिए. और इन्होंने बोला हाउ कैन एनर्जी कंपनी हु इज डाइवर्सिफाइंग दिस वे कैन ग्रो दिस फास्ट, इम्पॉसिबल. एंड रेवेन्यू रिकग्निशन वगैरह के जो भी डिटेल्स में इन्होंने गए रहेंगे इन इन्होंने इनके रिसर्च के अंदर, इनको पता चला था कि कुछ तो गड़बड़ है इस कंपनी के हद तक, क्योंकि एनर्जी इंडस्ट्री में बाकी कंपनीज का ग्रोथ और ये कंपनी का ग्रोथ अनबिलीवेबल था, कंपेरिजन के बाहर था. एंड इनके ऑब्जेक्शन के बाद ऑब्वियसली मैनेजमेंट वॉज वेरी इन्फ्लुएंशियल, एनरॉन मैनेजमेंट वॉज वेरी इन्फ्लुएंशियल. एंड इन्होंने फिर क्या किया, मरिन लिंच को बोला कि सीधा आपको हमारे साथ बिजनेस करना है तो इस पर्सन को आपकी कंपनी से बाहर निकालो. एंड फिर मरिन लिंच ने उसको फायर किया जॉब से बाहर. एंड उसके बदले में मरिन लिंच को दो इन्वेस्टमेंट बैंकिंग के बड़े बड़े जॉब मिले, $50 मिलियन ईच. तो ये बड़े बड़े जॉब्स या आगे के बिजनेस प्रॉस्पेक्ट्स के लिए मरिन लिंच ने भी ये स्कैम में, ये स्कैंडल में अपना इन्वॉल्वमेंट बताया. एंड जो ये एनालिस्ट थे इनका कोई नहीं सुना फिर बाद में, जब तक प्रेस में इनकी बातें आती रही तब तक ही था. बाद में पता चला कि मैनेजमेंट, टॉप लेवल मैनेजमेंट को, कि अगर ये पर्सन बार बार बोलता रहेगा तो ऑब्वियसली हमारे लिए बहुत नुकसानदायक है. और उनको चुप करने का तरीका बहुत सिंपल था, उनको जॉब से बाहर, बड़े ब्रांड से बाहर निकाल दो, कोई नहीं सुनेगा फिर. October 16, 2001 एनरॉन फर्स्ट टाइम अनाउंस्ड दैट दिस क्वार्टर दे हैव अ लॉस ऑफ $618 मिलियंस एंड दे डिस्क्लोज दैट देयर अर्निंग्स वेर ओवरस्टेटेड सिंस 1997. अब इमेजिन कर सकते हो ये बड़ा डिस्क्लोजर कितना घातक रहेगा कंपनी के शेयर प्राइजेस के लिए. October 31, 2001 देर वॉज इन्वेस्टिगेशन एंड अगेन दिस कंपनी डिस्क्लोज इन फ्रंट ऑफ पब्लिक दैट येस वी आर अंडर इन्वेस्टिगेशन बाय SEC. वॉट इज SEC? जैसे इंडिया में SEBI होता है, वहाँ पर का अथॉरिटी होता है जिसे सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन बोलते हैं. तो जैसे इंडिया में SEBI कोई इन्वेस्टिगेशन करता है कंपनी का, एनरॉन का इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो चुका था SEC से. November 9, 2001 दिस न्यूज वॉज देयर दैट द कॉम्पिटिटर कंपनी इज गोइंग टू बाय आउट दिस कंपनी एनरॉन. एक्चुअली एनरॉन वॉज आस्किंग फॉर सम बाय आउट मतलब हमें हेल्प करो, हमें खरीद लो ताकि हम सस्टेन हो पाए. ओके, तो देर वॉज वन कंपनी डैनेजी विच एक्चुअली वॉज इन टू टॉक विथ एनरॉन, बट एनरॉन कन्फर्म दैट दे आर गोइंग टू बाय दिस कॉम्पिटिटर कंपनी इज गोइंग टू बाय देम फॉर $9 बिलियन. बट ऐसा कुछ हुआ नहीं और ये कॉम्पिटिटर कंपनी ने, राइवल कंपनी ने स्ट्रेट अवे बोल दिया कि हम टर्मिनेट करते हैं आपके साथ मर्जर के टॉक्स. मतलब एनरॉन को बाय करने के लिए भी कोई सामने नहीं आया. December 2, 2001 में एनरॉन ने फाइल किया अपना यू कैन से बैंकरप्सी अंडर चैप्टर 11
of US Act, and Enron was still ranked America's fifth largest company by Fortune magazine 2002 mein, though it was already filed for bankruptcy. Bankruptcy file karne ke bawajood bhi top 5 mein wo the, America's top 5 companies mein. 9th January 2002, US Department of Justice bolte se, opens a criminal investigation into Enron's collapse because hazaro logo ki zindagi stake pe aa chuki thi. Employees ke retirement pensions plan the, wo sab collapse ho gaye. Employees ko jo stock hold kiya tha employees ne, wo stock bechne nahi diya in logo ne, aur khud ke stock bech ke insider trading ke through khud ke stock top level price par bech kar ye log exit ho chuke the. Top level management company ke stakes unhone khud ne bech diye, but employee ko bechne nahi diye. Employee ke retirement plans collapse ho chuke the. Investors के हजारों करोड़ों डॉलर्स में पैसे चले गए थे, एंड ऑब्वियसली इसलिए डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस केम इनटू पिक्चर एंड क्रिमिनल ऑफेंस का केस फाइल किया गया एनरॉन के अगेंस्ट. जनवरी 10, 2002, आर्थर एंडरसन, ये कंपनी जो उनके ऑडिटर्स एंड अकाउंटेंट्स थे, दिस फर्म हैंडल द एनरॉन्स ऑडिट डिस्क्लोजेस दैट इट्स एम्प्लॉय हैज डिस्ट्रॉयड कंपनीज डॉक्यूमेंट्स. आपको पता है पेपर कटिंग का एक मशीन होता है, पेपर डाल दो पूरा कट होकर डिस्ट्रॉय होकर में निकलता है. तो बहुत से पेपर के बंडल्स इनके कंपनी से डिस्ट्रॉयड पेपर बंडल्स मिले थे एज एविडेंस कि एनरॉन के डॉक्यूमेंट्स के साथ छेड़छाड़ की गई. ऑब्वियसली इसके लिए इनको सजा दी गई थी. इनको बोला गया था कि अब आप पब्लिक लिमिटेड कोई भी कंपनी का ऑडिट नहीं कर सकते हो, भले आप टॉप वर्ल्ड में टॉप क्यों ना हो, आपको लिस्टेड कंपनी का ऑडिट करना अलाउड ही नहीं है. और इनके सभी क्लाइंट्स लिस्टेड क्लाइंट्स थे, तो ऑब्वियसली इनका पूरा बिजनेस कोलैप्स हो गया था. एनरॉन के साथ साथ ये फर्म भी गॉन इन टू डिसोल्यूशन. एंड फिर क्या हुआ, इनके सभी क्लाइंट्स अर्नस्ट एंड यंग, पीडब्ल्यूसी, डेलॉयड एंड केपीएमजी के पास चले गए, द टॉप बिग फोर फर्म्स ऑफ वर्ल्ड. जनवरी 15, 2002, एनवाईएससी, दैट इज ऑब्वियसली एक्सचेंज देयर, न्यूयॉर्क एक्सचेंज, इन्होंने बोल दिया कि ट्रेडिंग ऑन एनरॉन शेयर्स इज नाउ सस्पेंडेड, मतलब आप ट्रेड नहीं कर सकते अभी एनवाईएससी पे, आप एनरॉन के शेयर्स में ट्रेडिंग नहीं कर सकते हो, इट इज सस्पेंडेड नाउ. एंड जनवरी 23, 2002 का आपको एक सिनेरियो दिखाता हूँ कि जो ले थे उन्होंने रिजाइन कर दिया कंपनी से, मतलब राइट टाइम एग्जिट कर दिया कि कंपनी अभी कोई काम की नहीं है उनकी. 21 मई 2006 में ऑब्वियसली लीगल प्रोसीडिंग्स चल ही रहे थे, और जो दो पर्सन थे इसके पीछे उन दोनों को भी सजा मिली. स्केलिन एंड ले वेर कन्विक्टेड फॉर ऑफ कॉन्स्पिरसी एंड फ्रॉड. ऑब्वियसली स्केलिन वॉज कन्विक्टेड फॉर यू नो इनसाइडर ट्रेडिंग ऑल्सो, वन काउंट मतलब एक बार इनसाइडर ट्रेडिंग किया इसलिए उनको सजा दी गई, एंड 5 बार उन्होंने फॉल्स स्टेटमेंट्स दिए इसलिए उनको सजा दी गई थी. 5 जुलाई 2006 जब ले को सेंटेंसिंग होने वाली थी कि कितने सालों की सजा है, कुछ सज़ा कम हो सकती है क्या, उस वक्त ही वाइल ही वॉज अवेटिंग फॉर द सेंटेंसिंग ही वॉज डाइड ड्यू टू हार्ट अटैक. इम्पैक्ट ऑन शेयर होल्डर्स, यू कैन नाउ सी द पिक्चर आफ्टर द एनरॉन स्कैम. द टॉप शेयर प्राइस विच वॉज अराउंड 87, आई टोल्ड यू, बट इट वेंट अगेन अप, एक्चुअली 90 के आसपास गया था वो प्राइस, सो वो कम होकर बन गया था केवल $0.67, मतलब सेंट्स बोलते हैं उसे, 67 सेंट्स का हो गया था एक शेयर, जो शेयर ट्रेड हो रहा था ऑलमोस्ट $90 में. सो यू कैन सी द बिग कोलैप्स. आप सोचिए, आप फाइनेंशियल एडवाइजर हो, आप यहां से ये ट्रेंड देख रहे हो, इधर तक का स्क्रीनशॉट दिखाया था मैंने आपको पहले, ऑब्वियसली आप ये ट्रेंड देखकर किसी को भी बोलोगे बाय द शेयर्स, बट उसके बाद का ट्रेंड आप देख रहे हो कैसे हो गया. ये था इतना मैसिव फॉल, और इतने मैसिव फॉल का कितना स्पैन रहेगा, फ्यू मंथ्स, आई मीन टू से यू कैन से 2000 के एंड के बाद 2001 के एंड तक, अप्रॉक्सीमेटली एक साल के अंदर, रादर 10 मंथ्स के अंदर ये शेयर का प्राइस ये हो गया था. एंड ये सब इतना बड़ा फॉल हुआ था ओनली बिकॉज ऑफ सेल ऑफ इनसाइडर ट्रेडिंग स्टॉक्स, जो इनके पास मिलियन ऑफ डॉलर के शेयर्स थे, किसी के पास 300 मिलियन डॉलर थे, किसी के पास 200 मिलियन डॉलर के शेयर्स थे, उन्होंने ये हाई प्राइस पर एग्जिट किया मार्केट से. एंड ऑब्वियसली जो एम्प्लॉयज थे, जो इन्वेस्टर्स थे जिन्होंने एनरॉन पे भरोसा किया, उनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे भरोसा किया, उन्होंने अपना शेयर्स ऑफ लेट बेचा कम दाम में, और कुछ लोगों ने तो बेचने के पहले ही वो सस्पेंड हो गया था एनवाईएससी से. मैसिव डिजास्टर हो गया था इन्वेस्टर्स के वेल्थ में, और इसलिए फिर यूएस गवर्नमेंट ने सोचा कि कुछ ना कुछ इस पे उपाय तो लाना पड़ेगा. यू माइट हैव हर्ड अबाउट दिस सर्बन ऑक्सले एक्ट 2002, जिसको सॉक्स बोलते हैं.
ये एक्ट यूएस में पास किया गया था एंड ये एक्ट के तहत कॉर्पोरेट एग्जीक्यूटिव्स, टॉप लेवल एग्जीक्यूटिव्स ऑब्वियसली टेक द पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी अबाउट द अफेयर्स ऑफ द कंपनी. देर वेर मेनी लॉज इंप्लीमेंटेड ड्यू टू दिस सॉक्स, दैट इज डॉक्यूमेंटेशन पूरा होना चाहिए, ट्रेल ऑफ डॉक्यूमेंटेशन होना चाहिए. फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आपका एक ना एक फिगर जो आ रहा है उसका ट्रेल, मतलब उसका बैकवर्ड वर्किंग करके डॉक्यूमेंटेशन होना चाहिए कि वो फिगर वहां तक कैसे पहुंचा. फिर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स का अपॉइंटमेंट के प्रोविजंस जो इंडिया के लॉ में भी है वो भी इसकी वजह से ही आए हैं. तो एनरॉन स्कैम की वजह से ये एक्ट पैदा हुआ और ये एक्ट के तहत अब गवर्नमेंट रेगुलेटेड वे में कंपनी को देखरेख कर सकती है. फ्रेंड्स, आई होप दिस वॉज हेल्पफुल फॉर यू टू नो ऑल द फैक्ट्स ऑफ अबाउट दिस एनरॉन कंपनी. दिस वॉज ऑल पॉसिबल बिकॉज ऑफ दिस टीम हु इज ऑलवेज बिहाइंड मी, स्टूडेंट्स ऑब्वियसली. इफ यू वॉन्ट टू नो अबाउट दिस थिंग्स मोर, एनरॉन के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो मूवी भी बन चुकी है. एनरॉन पर मूवी भी आप लोग यूट्यूब पे या आप लोग गूगल आउट कर सकते हैं. स्मार्ट गाइज इन द रूम, ओके, स्मार्टेस्ट गाइज इन द रूम ये मूवी है, वो देख सकते हैं. डॉक्यूमेंट्री मूवी है वो. एंड इसके साथ साथ यूट्यूब पर काफ़ी वीडियोज़ है जिसकी जानकारी हमें भी मिली ये सब रिसर्च करते वक्त. और ऐसे वीडियोज़ देखने के लिए हमारा चैनल हर वक्त देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, डोंट फॉरगेट टू रिंग द बेल. द चैनल नेम इज़ प्रशांत सारडा. फ्रेंड्स, थैंक यू सो मच. थैंक यू.